बिस्मिल्लाह। ये बड़ी वाली आग है, ये आग है। वाह, वेरी नाइस। ऐसे ये ज्यादती है, उनकी बहुत तरफ बहुत छोटी छोटी बड़ियाँ, मेरे तरफ बहुत बड़ी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ रहील और मेरे साथ हैं हादी। अस्सलाम वालेकुम। आज हम कौन सा चैलेंज लेकर आए हैं, आप अपने व्यूज को बताइएगा। जी, तो आज हम चैनल लेकर आए हैं खरबूजा चैलेंज, यानी कि खरबूज चैलेंज। और ये हमारे पास यहाँ पर 12 स्लाइसेस पड़ी हुई हैं, तो इन्होंने 6 खानी है और 6 मैंने खानी है। और ये चैलेंज ये है कि कौन पहले जल्दी यानी कि ख़त्म करेगा, जिसने जल्दी ख़त्म कर लिया उसको मिलेगा ये पैसे मिलेंगे 100 के, मेरे पास ये नोट है। और जो हारा उसको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ ये 5 रुपये का सिक्का। तो मेरे ख्याल से इसका कोई फ़ायदा तो नहीं होगा, टॉफ़ियाँ ही सिर्फ आ सकती हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि इनसे इस दफ़ा जीत सकूँ, क्योंकि 2 चैलेंज हो गए हैं और मैं दोनों के दोनों हार चुका हूँ। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को बगैर किसी ताख़ीर के। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप इसी तरह वीडियो देखते जा रहे हो, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो बगैर किसी ताख़ीर के अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बड़ी वाली आग है, ये आग है। मैंने सोचा था कि आपको ज़्यादा टाइम लग जाएगा। बहुत ही मीठी, बहुत ही ठंडी है। ये मैंने अभी फ्रिज से निकाली है। कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट या आपका एक लाइक या आपका एक सब्सक्राइबर जो है वो हमारे लिए हौसला अफजाई होते हैं। आपने कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताना है कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी है और नेक्स्ट चैलेंज हम कौन सा करें। बातों बातों में मेरे आपने 2 खा लिए, मैंने 1 खाया अभी। मैं इसीलिए बोल नहीं रहा। वाह, वेरी नाइस। मोटी है और है भी ठंडी। वाह, वेरी नाइस। आजकल इस तरह का खरबूजा जो है मीठा कम आता है। जब भी जाएंगे बाजार तो वहाँ से चेक करके लीजिएगा। बिल्कुल, बहुत ही ज़बरदस्त है। सॉरी, ऐसे ये ज्यादती है, उनकी बहुत तरफ बहुत छोटी छोटी बड़ियाँ, मेरे तरफ बहुत बड़ी हैं। मैं जोर लगा ही जा रहा हूँ लेकिन फिर भी पहुँच नहीं पा रहा हूँ। ये देखिए क्लास। वैसे ये तो मिरेकल हुआ है कि मैं अपनी 5वीं में था और ये अपनी 3री में, और अभी आ रही है। मेरे ख्याल से मेरे हिस्से में 5 रुपये हैं। मैंने ये चैलेंज कंप्लीट कर लिया है और ये 400 के नोट जो है ये मेरे पास आ गए हैं। और आपको 5 रुपये मुबारक हो और मुझे ये 100 के नोट जो है ये मुबारक हो। ये हम आपको नहीं देंगे,
उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आपने लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपने इसको शेयर करना है। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बिना सब्सक्राइब किए हमारी वीडियो को देख रहे हैं, काइंडली उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ जो बेल आइकन है इसको लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि इससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हर वक्त टाइम पे मिल सके। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, किसी और चैनल के साथ। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़। जिंदाबाद।